HIV AIDS ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਬੈਠਣ ਨਾਲ, ਖਾਣਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਨਾਲ, ਹੱਗ ਕਰਨ ਨਾਲ ਜਾਂ ਹੈਂਡਸ਼ੇਕ ਕਰਨ ਨਾਲ, ਕੋਲ ਖੜਨ ਨਾਲ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਫੈਲਦਾ। ਇਹ ਕੋਈ ਛੂਤ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਤਾਂ ਫੈਲਦਾ ਹੈ ਜੇ ਅਨਪ੍ਰੋਟੈਕਟਿਡ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਹੋਣ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨੀਡਲਸ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ। ਬਲੱਡ ਟਰਾਂਸਫਿਊਜ਼ਨ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉਸ 'ਚ ਕੋਈ ਕੰਟੈਮੀਨੇਸ਼ਨ ਹੋਵੇ HIV ਦੀ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੈਲ ਸਕਦਾ। ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਮਦਰ ਟੂ ਬੇਬੀ, ਜੇ ਮਦਰ ਨੂੰ ਹੈ ਐਂਡ ਉਹ ਬੇਬੀ ਕੈਰੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਬੇਬੀ ਨੂੰ ਟਰਾਂਸਮਿਟ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸਪੋਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਇਨਫੈਕਟ ਹੋ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੀ ਐਕਸਪੋਜ਼ਰ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲੈਕਸਿਸ ਨਹੀਂ ਲਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਫਿਰ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦਵਾਈ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਚਾਂਸਿਸ ਹੈ ਡੈਥ ਦੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਲਾਈਫ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਦੇਖੋ, ਏਡਸ ਜੋ ਹੈ ਐਕਵਾਇਰਡ ਇਮਿਊਨੋਡੈਫੀਸ਼ੈਂਸੀ ਸਿੰਡਰੋਮ, ਇਹ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਡੀ ਦੀ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦਾ। ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਬਾਡੀ ਦੀ ਸਿਸਟਮ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨਾਲ ਲੜਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦਾ। ਸੋ ਜਿਹਨੂੰ ਏਡਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਹੋਰ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਹੋਣ ਦਾ ਚਾਂਸ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ। ਮਤਲਬ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗੇ, ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਇੱਕ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਦੂਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ 'ਚੋਂ। ਜਿਵੇਂ ਵਿਮੈਨ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਇਲਾਜ ਲਈ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਉਠਾ ਪਾਉਂਦੀਆਂ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਵੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਂਦਾ, ਉਹ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਨੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਲੁਧਿਆਣਾ ਲਾਈਵ। ਅੱਜ 1 ਦਸੰਬਰ ਦਾ ਦਿਨ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ HIV AIDS ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜਾਗਰੂਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜੋ ਭ੍ਰਾਂਤੀਆਂ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਦੂਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਰਾਣਾ ਹੋਸਪਿਟਲ ਜੋ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਗਾਇਨੋਕੋਲੋਜਿਸਟ ਅਤੇ IVF ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਡਾਕਟਰ ਵਿਜੇਦੀਪ ਕੌਰ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਮ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਮ। ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈਗਾ ਇਹ HIV AIDS, ਇਹ ਕਿਉਂ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਦੋਂ ਹੋਈ ਸੀ? ਇਸ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ 1988 ਤੋਂ ਹੋਈ ਸੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਡੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਲਈ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ ਇਸ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਐਂਡ ਦੂਜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਜੋ ਵੀ ਮਿਥਸ ਹੈ, ਜੋ ਵੀ ਭ੍ਰਾਂਤੀਆਂ, ਉਹ ਦੂਰ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਣ। ਐਂਡ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਸ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਬੈਟਲ ਲੂਜ਼ ਕਰ ਗਏ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਭੇਂਟ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ। ਔਰ ਮੈਮ, ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਦਿਨ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਸਦਾ ਕੁਛ ਥੀਮ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਨੇਸ਼ਨਸ ਵੱਲੋਂ ਹਰ ਈਅਰ ਇੱਕ ਥੀਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਇਸ ਈਅਰ ਦਾ ਥੀਮ ਹੈ ਐਂਡ ਇਨਇਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਐਂਡ ਏਡਸ ਐਂਡ ਪੈਂਡੈਮਿਕਸ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਏਡਸ ਦੀ ਜਦੋਂ ਇਹ 40 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ, ਸਾਇੰਸ ਨੇ ਬਹੁਤ ਤਰੱਕੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਦਵਾਈਆਂ ਇਜਾਦ ਹੋਈਆਂ, ਰੈਟਰੋਵਾਇਰਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਰੱਗਸ ਨੇ, ਐਂਟੀ ਰੈਟਰੋਵਾਇਰਲ, ਉਹ ਕਾਫੀ ਆ ਗਈਆਂ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹੁਣ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੋਸ਼ਲ, ਕਲਚਰਲ, ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਇਨਇਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾ ਰਿਹਾ। ਜਿਵੇਂ ਵਿਮੈਨ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਇਲਾਜ ਲਈ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਉਠਾ ਪਾਉਂਦੀਆਂ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਵੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਂਦਾ, ਉਹ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਆਪਣਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣ ਲਈ, ਹਸਬੈਂਡ 'ਤੇ ਜਾਂ ਪੇਰੈਂਟਸ 'ਤੇ। ਦੂਜਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸੋਸ਼ਲ ਸਟਿਗਮਾ ਅਟੈਚਡ ਹੈ ਇਸ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਨਾਲ, ਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆ ਪਾਉਂਦੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣ ਲਈ, ਅਤੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਇਨਇਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਜੋ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਲਾਜ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸੰਭਵ ਹੋਏ ਹੈ, ਜੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਟੈਸਟਸ ਨੇ, ਉਹ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ, ਇਹ ਇਸ ਈਅਰ ਦਾ ਥੀਮ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਮ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਊਟਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਹੈ ਛੂਤ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਲੋਕ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣ ਤੋਂ ਵੀ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਤੋਂ ਵੀ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਡਾਊਟਸ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੈਲਦਾ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ, HIV AIDS ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਬੈਠਣ ਨਾਲ, ਖਾਣਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਨਾਲ, ਹੱਗ ਕਰਨ ਨਾਲ ਜਾਂ ਹੈਂਡਸ਼ੇਕ ਕਰਨ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕੋਲ ਖੜਨ ਨਾਲ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਫੈਲਦਾ। ਇਹ ਕੋਈ ਛੂਤ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਤਾਂ ਫੈਲਦਾ ਹੈ ਜੇ ਅਨਪ੍ਰੋਟੈਕਟਿਡ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਹੋਣ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨੀਡਲਸ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਡਰੱਗਸ ਲਈ ਹੈ, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਆਪਾਂ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਛੋਟੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕਈ ਡਾਕਟਰਸ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਸੇਮ ਨੀਡਲ ਇੱਕ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਤੋਂ ਦੂਸਰੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ 'ਚ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਉਸ ਨਾਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜਾਂ ਜੇ ਬਲੱਡ ਟਰਾਂਸਫਿਊਜ਼ਨ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉਸ 'ਚ ਕੋਈ ਕੰਟੈਮੀਨੇਸ਼ਨ ਹੋਵੇ HIV ਦੀ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੈਲ ਸਕਦਾ। ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਮਦਰ ਟੂ ਬੇਬੀ, ਜੇ ਮਦਰ ਨੂੰ ਹੈ ਐਂਡ ਉਹ ਬੇਬੀ ਕੈਰੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਬੇਬੀ ਨੂੰ ਟਰਾਂਸਮਿਟ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਇਹੀ 4 ਰੂਟਸ ਨੇ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਰੂਟ ਨਹੀਂ ਹੈ।
मैम अजकल साइंस ने बहुत तरक्की कर ली, काफ़ी कुछ मेडिकेशंस भी आ गई ने। पहला जिमें कि लोग इस तो बहुत ज़्यादा डरते सन, पहला इस तरह का नहीं सी कुछ मेडिकेशन वगैरह, बट हूँ काफ़ी कुछ आ गया है। और लोगों इस तो होर किस तरीके बच सकते हैं? देखो एड्स जो है एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम, एक ही है थोड़ी बॉडी दी इम्यून सिस्टम नू इफेक्ट करता है। इम्यून सिस्टम मतलब जेड़ी अपनी बॉडी दी सिस्टम बीमारियां नाल लड़दा है उनू इफेक्ट करता है। सो जिन्हों एड्स हुंदी है उनू होर बीमारियां होने का चांस मतलब बहुत वध जांदा है, उहदे करके उहदी बॉडी डाउन जांदी है। सो इस च यह है कि जिहड़ियां दवाइयां हुण आईयां, अगे तो बहुत सारियां दवाइयां खानियां पैंदियां सी दिन दियां, हुण सिंगल डे एक सिंगल पिल आ गई है एवरी डे, सो वो ईजी टू टेक है। सो इस मेन यही है कि जदों भी तुहानू एक तो अपनी जो तुसी हाई रिस्क कैटेगरी चाहते हो, सपोज तुसी हेल्थ केयर वर्कर हो जिवें असी हैं, असी ऑपरेट करते हैं कई बार किसी पेशेंट तो सानू नीडल प्रिक हो सकता है, या साडा स्टाफ है नर्सिंग स्टाफ है वो पेशेंट नू आई वी लगाते हैं, नीडल्स लगाते हैं, इंजैक्शन लगाते हैं, उन्होंने प्रिक हो सकता है। सो ये हाई रिस्क कैटेगरी चाहते हैं लोग, इन्हों रेगूलरली अपना एच आई वी टैसट कराते रहना चाहिए भी कितने इन्फेक्शन हो तो नहीं गई। सो उस केस च जिन्नी जल्दी पता लगेगा उन्नी जल्दी इलाज शुरू होएगा। एंड इस तो मतलब इन्हें ये नहीं सोचना चाहिए कि किसी को पता ना लगे, यही चीज़ एक है जी दूर करनी आप लोगों के मन चो। इहदा इलाज जिन्नी जल्दी शुरू होएगा उन्ना पेशेंट, हुण तां लाइफ एक्सपेक्टेंसी इन्नी वध गई इहदे नाल भी लोग अपनी पूरी जिंदगी बड़ी फ्रूटफुली जी सकते हैं। सो मेन यही है कि जदों पता लगता है नाल दी नाल ट्रीटमेंट शुरू कराओ ताकि तुसीं एक भरपूर जिंदगी जी पाओ। मैम बिल्कुल, जिवें आपां गल कर रहे सी कि हुण काफ़ी कुछ नवीं मेडिकेशनस आ गई ने, पहला जिवें हुंदा सी कि डैथ रेट काफ़ी ज़्यादा हो जाती सी बीमारी दे नाल, बट हुण किन्ने क चांसिस हुंदे ने अगर किसी नूं पता लग जाता है, अगर डिटेक्ट हो जाता है कि उसनूं एच आई वी हो गया है, तो किन्ने क चांसिस हुंदे ने कि मेडिकेशन दे नाल उसनूं ठीक कर सकदा है? देखो हुण एक प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस भी है, सपोज जिवें तुसीं तुहानूं पता है कि जिहड़ा कोई एक्सपोजर होया है ना, तो तुसीं नाल दी नाल ट्रीटमेंट फॉर सम टाइम लैना हुंदा ताकि तुहानूं वो डिवेलप ही ना होवे प्रॉब्लम। सो ये भी है हुण, तो जे सपोज तुसीं इनफेक्ट हो गए, तुसीं प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस नहीं लिया, तुहानूं डिजीज हो गई है, फिर भी जो तुसीं दवाई लै रहे हो तो बहुत घट चांसिस है डैथ दे। जो तुसीं प्रॉपर ट्रीटमेंट कराते हो तो जिवें मैं कहा कि तुसीं अपनी प्रॉपर लाइफ सारा कुछ कर सकते हो, कोई इस तरह का इशू नहीं है कि तुसीं सोचो कि हुण मैनूं एड्स होगी मैं तो बचना ही नहीं, इस तरह का कोई सीन नहीं अजकल। और मैम तुसीं जरूर साडे दर्शकां नूं ये भी दसो कि अगर जो जिवें लोग कई बार जिवें कि इसनूं हाइड कर लेंदे ने या फिर उन्हां दे माइंड दे विच डाउट हुंदा है, वो सामने ही नहीं आउंदे हैगे और मतलब एक शर्म महसूस करते हैं, जिवें इस तरह उन्हां दे माइंड विच आ जांदा कि लोग की कहणगे कि मैनूं एड्स हो गई है, और कई लोग अपने चैकअप भी नहीं करवाते इसनूं लैके, तो उन्हां नूं अवेयर करन वास्ते तुसीं की मैसेज देना चाहोगे? मैसेज यही है कि लोग इस तो इनू सोशल स्टिग्मा यही है कि लोग सोचते हैं कि ये बीमारी सैक्सुअली ट्रांसमिटेड है, पर ये बीमारी सिर्फ सैक्सुअली ट्रांसमिटेड नहीं है, जिवें मैं दस्या ये होर भी रूट्स है, मदर टू चाइल्ड हो सकती है, इनफेक्टेड नीडल शेयरिंग जो कि अपने पंजाब च बहुत इंपॉर्टेंट है, ड्रग्स पिंडा दे बच्चे या शहरां दे बच्चे जिहड़े यंग हैगे कई बार ड्रग्स की हैबिट पै जाती है, उस केस जिहड़ी नीडल शेयरिंग है वह सब तो वड्डा कारण है। ठीक है, दूसरा है कि जिहड़े आपां कई बार छोटे मोटे अनरजिस्टर्ड डॉक्टर्स तो इलाज कई बार लोग करा लेंदे आ, वो नीडल्स नूं चेंज नहीं करते, सेम सिरिंज दो दो तीन तीन चार चार पेशेंट्स यूज हो जाती है। आपां शुगर चैक कराने जाते हैं कि जब आप किसी छोटी थां तो कराने हैं तो ग्लूकोमीटर जिहड़ा प्रिक करन लई ब्लड लैंदे आ, वो सेम जे यूज़ हो जाए उहदे नाल फैल सकता है। सो लोग स्टिगमा तां समझदे आ क्योंकि इहदे नाल इक चीज़ एसोशिएटिड है कि सैक्सुअली ट्रांसमिटेड है, तां स्टिगमा मन्निया जांदा है, पर इहदे होर भी बहुत रूट्स है। सो जे तुहानूं प्रॉब्लम है तां उहनूं छुपाना नहीं है, तां ही इलाज संभव होएगा। और मैम जिवें अगर असीं गल करिए कोई स्वस्थ व्यक्ति है जिवें उसनूं कोई बीमारी नहीं, जिवें आपां रेगुलर चैकअप्स अपने आम करवाने हैं, तां एक स्वस्थ व्यक्ति नूं भी इस एच आई वी एड्स दा टैसट करवाना चाहिए? देखो जदों आप कंप्लीट हैल्थ पैकेज कराने हैं, सपोज एवरी ईयर या एवरी टू ईयर या एवरी थ्री ईयरस, उहदे विच टैसट कंडक्ट हुंदा ही हुंदा। सो एंड दूसरा जिहड़ा हाई रिस्क कैटेगरी है, मैं तुहानूं दस्सिया जिहड़े हैल्थ केयर वर्कर्स है या जिहड़े इन्हां लोकां दे नाल काम करदे आ, एच आई वी एड्स वाले पेशेंट्स नूं संभालदे आ, वो हाई रिस्क कैटेगरी च आउंदा, उन्होंने तो हर साल कराना हुंदा आपदा, अदरवाइज कंप्लीट हैल्थ पैकेजेस दे विच टैसट आंदे ही आंदे आ। अज मैम हॉस्पिटल दे विच भी एच आई वी एड्स दी अवेयरनेस दे लई तुसीं की प्लान कीता है? अज असी एक एजुकेशनल सैशन किया है अपने स्टूडेंट्स लई ते स्टाफ लई, जिहदे विच असी दस्सिया है कि एच आई वी एड्स किवें फैलदा ते किहड़ियां चीज़ां नाल नहीं फैलदा, एंड जे किसी नूं हुंदा है तां पेशेंट्स की केयर किवें करनी है,
एंड दूसरा सोसाइटी जिवें तुहाडे किसी फ्रेंड नू हो गया या किसी नू हो गया तो उन्हूं मतलब सोसाइटी तो अलग नहीं करना आपां कट ऑफ नहीं करना यही मिथ्स दूर किए है। दूसरा स्टाफ नू ते स्टूडेंट्स नू दस्या गया कि जिहड़ियां हॉस्पिटल दे विच मैडिकली असीं यही कर सकते हैं कि जिहड़ियां यूज्ड नीडल्स हैं उन्होंने प्रॉपरली डिस्पोज ऑफ किया जाए क्योंकि कई बार की होंगे कि जो नीडल्स तुम आई थ्रो कर दें तो बहुत एंटी सोशल एलीमेंट्स जो उस नीडल्स को पिक करके उन्होंने रीयूज कर लेंगे है। सो द नीडल हैज़ टू बी डिस्ट्रॉयड बिफोर यू डिस्कार्ड इट ताकि उसका कोई मिसयूज ना हो। नीडल्स एंड सिरिंजेस डिस्कार्ड प्रॉपर डिस्ट्रॉय करके डिस्कार्ड होने चाहिए है नहीं तो उही जे लोग आपके फायदे लिए कुछ पैसे बचाने लिए रीयूज कर लेंगे अगह वेच देंगे जो कबाड़ी वाले है एंड ए रीज़न है कि अगे फैल जाता है। सो वो असी स्टूडेंट्स नूं दस्सिया कि किवें प्रॉपर बर्न करनी है किवें डिस्पोज ऑफ करनी है। थैंक यू सो मच मैम तुसीं साडे दर्शकां नूं भी सब नूं ये जानकारी दित्ती कि HIV एड्स या कई जिवें कि भ्रांतियां हुंदियां ने लोकां नूं उन्हां तों बाहर निकल के आना चाहिए और अपना चैकअप भी सही टाइम से करवाना चाहिए और मेडिकेशन प्रॉपर लैनी चाहिए है ता जो लोग अपनी जिंदगी नूं बचा सकन। थैंक यू सो मच मैम। सो अज राणा हॉस्पिटल दे विच HIV एड्स डे एंड इनइक्वालिटीज एंड एड्स थीम दे नाम नाल सैलीब्रेट किया गया तो इतने स्टूडेंट्स अते स्टाफ मैंबर भी एक सैशन रख्या गया से जिस दे विच उन्हां नूं जागरूक करन दे लई और जो भी इस बीमारी नूं लैके मिथ्स हुंदियां ने उसनूं भी दूर करन दे लई काफ़ी जानकारी दी गई। कैमरामैन गौतम कुमार दे नाल परमजीत कौर तुसीं देखदे रहो लुधियाना लाइव।